हैड तरी मूँह पिया तो यह सारा तुसी सूरत हाल वेख लो। तो नाल नाल अल्लाह पाक दा घर भी शहीद हो गया। यह सारा सैलाब दे सारे खड्डे वजे सैलाब दे। इस साइड आलो आया ना दरिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? सेहत भी ठीक है। मैं थोड़ा बिरा हाफिज़ ज़ैद इमरान। उम्मीद करदा कि तुम भी ठीक हो। सो अलहमदुलिल्लाह मैं भी ठीक हाँ। दोस्तों सैलाब तो बाद अज हैड तरीम वाली साइड साडा आमना होया तो तुहानू असीं विखाइने जड़ियाँ सैलाब ने तबाहकारियां मचाइयां। सारा वेख लो ए साइड हैड तरीम मूँह पिया तो यह सारा तुसी सूरत हाल वेख लो। तो नाल नाल अल्लाह पाक दा घर भी शहीद हो गया। यह सारा सैलाब दे सारे खड्डे वजे सैलाब दे। इस साइड आलो आया ना दरिया ने इस साइड आलो पार किया, पानी है सारा पानी खलोता। तो नाल नाल अल्लाह का घर भी है शहीद हो गया पानी की वजह नाल। बस जी अल्लाह पाक अपना रहम करम फरमावे। खास है सारा तुसी वेख लो मलबा ये सैलाब की नज़र होया पे। मस्जिद भी सैलाब की नज़र हो गई है। सैलाब ने कैसियाँ तबाहकारियां मचाई। तो मेरे नाल आई सफ़र कर रहे हैं भाई इमरान साहब। भाई इमरान साहब क्या हाल है? वेख लो क्या मस्जिद भी आई सैलाब की नज़र होई पई है। लाया उस साइड वाला मोटरसाइकिल हैं? हाँ आ सारी है चार इत्थों ताई आ सड़क आई ना जिते तुम खड़ोते हो ना सड़क आई ऐस दी चार दीवारी आई तो सारा वेख लोगे जी सूरत हाल बनी पई। आए लाया मोटरसाइकिल बाऊ बाबू लाया मोटरसाइकिल। वेख लो इतों अगे पानी गया अगे स्कूल है पिया जिथे बाई इमरान खड़े तो सामने स्कूल है। तो यह मस्जिद है पई मस्जिद की सूरत हाल बनी पई तुसी आप भी वेख लो भाई जान। सैलाब की नज़र होई पई है। यह साइड वालो दरिया ने ना अपना रस्ता बनाया है तो इस साइड सारा पानी गया। इस साइड दरिया है दोस्तों सारा दरिया का पानी तो बाकी है सारे सैलाब दी सारियां तबाहकारियां ने। दोस्तों इस व्लॉग का साड़ी वीडियो लाइक करना शेयर करना और अच्छे अच्छे कमेंट करना और साढ़े चैनल को सबसक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़।